गाइस बहुत सारे यहाँ पे ग्राफिक कार्ड्स मैंने रखे हुए हैं। 4070 Ti सुपर, 4090, 4070, 4060 Ti एंड बहुत सारे। तो ये मिलेंगे आपको सिर्फ और सिर्फ इन्फिनिटी गैजेट्स दिल्ली में। आ जाओ जल्दी से, ग्राफिक कार्ड ले लो वरना लेट हो जाएगा। 13,000 रुपए से लेकर के 2.5 लाख रुपए तक के ग्राफिक कार्ड्स अवेलेबल है हमारे पास, जो कि बढ़िया बढ़िया प्राइसिंग में। फुल वीडियो हमारे इन्फिनिटी गैजेट्स दिल्ली के लॉन्ग वीडियो चैनल पे ऑब्वियसली आ चुकी है। आप जा करके इंडिविजुअल एक एक ग्राफिक कार्ड के प्राइसिंग भी देख सकते हो। और अगर आपको कोई भी ग्राफिक कार्ड परचेज करना है, नहीं आ पा रहे हो, स्क्रीन पे नंबर चल रहा है, उस नंबर पे कॉल करो और इस ग्राफिक कार्ड को अपना बनाओ या इस ग्राफिक कार्ड को अपना बनाओ। जल्दी से आओ, इन्फिनिटी गैजेट्स, नेहरू प्लेस, न्यू दिल्ली।